Hello everyone, welcome to my channel. My name is Aparna. In today's video, we will continue with our chapter. So let's start. Hindu Code Bill 1952-56. Even before the first general elections, the Constituent Assembly had prepared a Hindu Code Bill to ensure women's right in Hindu society, eradicate casteism and simplify the laws governing the Hindu undivided family and property. Dr. Ambedkar played a leading role in preparing a bill and presenting it to the Constituent Assembly. Prime Minister Jawaharlal Nehru also favoured the bill, but conservative Hindus strongly opposed it. So the Constituent Assembly decided to introduce the bill after the elections. Upset by the decision, Dr. Ambedkar resigned from the cabinet. Let us try to understand the content of this bill that generated so much political controversy. देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर. सबसे पहला जनरल इलेक्शन होने से पहले ही एक हिंदू कोड बिल बना दिया गया था ताकि वो विमेंस के जो राइट हैं हिंदू सोसाइटी में उसको इंश्योर कर सके. और जो भी कास्टिज्म था और जो सिंपल सिंपल चीज़ें हैं गवर्न करने के लिए, वो चीज़ें ड्राफ्ट कर दी गई थी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के लिए और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली और प्रॉपर्टी के लिए. डॉक्टर अंबेडकर ने इस बिल को बनाने में काफ़ी ज़्यादा लीडिंग रोल प्ले किया था. और यहाँ पर उन्होंने ही क्या किया था, यहाँ पर कंस्टिट्यूएंट असेंबली के सामने इसको प्रेजेंट किया था. जो प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने भी इस बिल का फेवर किया स्ट्रांगली. मतलब जवाहरलाल नेहरू ने इस बिल का काफ़ी फेवर किया, लेकिन जो हिंदू कंजर्वेटिव, जो एकदम कट्टर हिंदू थे, उन्होंने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा अपोज किया. इस वजह से, क्योंकि वहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग कंजर्वेटिव हिंदूज हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली अपोज कर रहे थे इस चीज़ को, तो कंस्टिट्यूएंट असेंबली ने इस बिल को इलेक्शंस के बाद इंट्रोड्यूस करने का सोचा. इस डिसीजन से बहुत ज़्यादा अपसेट होकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कैबिनेट से रिज़ाइन दे दिया. और उसके बाद में हम यहाँ पर समझते हैं कि उस बिल के कंटेंट्स क्या क्या थे जिसकी वजह से यहाँ पर इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल कॉन्ट्रोवर्सी हो गई. During the British rule, a common law for crime, robbery, murder, etc., called the Criminal Code, was enacted and implemented across the country. But in most other aspects of social life, such as marriage, family, property, adoption, etc., each religion had its own laws according to the beliefs and traditions. देखिए क्या बोल रहा है यहाँ पर. ब्रिटिश रूल में एक कॉमन लॉ होता था क्राइम के लिए, जैसे कि रॉबरी या मर्डर, इन सब के लिए क्या था, एक कॉमन लॉ था जिसको हम क्रिमिनल कोड कहते थे. लेकिन ये सिर्फ क्या था, आपका क्राइम के लिए था, पूरे कंट्री में क्राइम के लिए ये इम्प्लीमेंट होता था. लेकिन यहाँ पर सोशल लाइफ के लिए, जैसे कि मैरिज, प्रॉपर्टी, फैमिली, अडॉप्शन, इन सभी के लिए हर रिलीजन का क्या होता था, अपना खुद का लॉ होता था, अपने खुद के बिलीव्स होते थे, ट्रेडिशंस होते थे. Often there were different legal practices even within the same religion. In most cases, the religion specific laws were based on a patriarchal male perspective, which meant that women were not given equal rights. और भी अगर दूसरे legal practice की बात की जाए, अगर मतलब होता यह था कि same religion में भी कभी कभार क्या होता था, अलग अलग legal practice की जाती थी. और अगर ज़्यादातर केसेस की बात की जाए तो जो रिलीजन स्पेसिफिक लॉस होते थे वो पेट्रियार्कल होते थे, ठीक है, ज़्यादातर मेंस को फेवर करते थे, मेल पर्सपेक्टिव को फेवर करते थे. इसका मतलब ये है कि विमेंस को वहाँ पर इक्वल राइट्स नहीं दिया जाता था. हिंदू सोसाइटी saw many reform movements from as early as the 19th century that sought to give women equal rights and put an end to the caste system. The large number of women and so-called lower caste people also who participated in the freedom movement also expected independent India to pass laws to improve their social conditions. The Hindu Code Bill was prepared to meet this aspirations. It tried to unify the different laws that prevailed among different Hindu sects and visualized other important reforms of Hindu society. Its most important proposals included the following. देखिए जो हिंदू सोसाइटी थी उन्होंने बहुत सारे मूवमेंट्स रिफॉर्म किए थे 19th सेंचुरी से स्टार्ट की जाए तो, जिसमें कि विमेंस को इक्वल राइट्स के और साथ में कास्ट सिस्टम को एंड करने की बात भी हुई है, ठीक है. अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर पे
जो विमेन्स हैं और जो लोअर कास्ट के जो पीपल हैं उन्होंने फ्रीडम मूवमेंट के लिए पार्टिसिपेट किया था, और वो ये एक्सपेक्ट करते थे कि जब इंडिया इंडिपेंडेंट हो जाए तो यहाँ पर उनके सोशल कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए कुछ लॉज जो हैं वो पास किए जाएं। अब यहाँ पर हिंदू कोड बिल में जो प्रेजेंट जो हिंदू कोड बिल में जो प्रिपेयर किया गया था वो इन्हीं एस्पिरेशंस को मीट कर रहा था, ठीक है, इन्हीं एस्पिरेशंस को वो फुलफिल कर रहा था। अब यहाँ पर जो लॉज थे, डिफरेंट अलग अलग लॉज जो थे अलग अलग हिंदू सेक्ट्स पे या विश्व अलग अलग हिंदू सेक्टर्स पे जो लगा यूज होते थे उसको यहाँ पर यूनिफाई कर दिया गया था, और यहाँ पर हिंदू सोसाइटी के लिए काफ़ी ज़्यादा ये इम्पॉर्टेंट लॉ था, ठीक है। अब यहाँ पर जो इम्पॉर्टेंट जो प्रपोजल्स था उसमें क्या क्या इंक्लूडेड था वो यहाँ पर आपको बताया है। तो सबसे पहला, इफ़ द हेड ऑफ अ फैमिली डाइज विदाउट लीविंग अ विल देन हीज वाइफ एंड डॉटर्स विल गेट एन इक्वल शेयर ऑफ हीज प्रॉपर्टी एज द मेल हेयर्स। अर्लियर ओनली सन्स वेयर गिवन अ शेयर इन द प्रॉपर्टी। मैरिंग फॉर अ सेकेंड टाइम वेन द हजबेंड और वाइफ इज स्टिल अलाइव इज इलीगल। दिस रूल अर्लियर अप्लाइड ओनली टू वुमेन। मैन एंड वेमेन हैव इक्वल राइट्स टू डिमांड अ डिवोर्स इन स्पेशल सर्कमस्टेंसेस। इंटरकास्ट मैरिजेस आर लीगली परमिसेबल। इट इज लीगल टू अडॉप्ट अ चाइल्ड ऑफ एनी कास्ट। देखिए यहाँ पर क्या पांच चीज़ें यहाँ पर आपको बताई गई हैं। सबसे पहला ये है कि अगर अगर किसी किसी भी घर में जो हेड ऑफ द फैमिली है वो अगर किसी भी कारण से उसकी डेथ हो जाती है और वो अपना विल छोड़े बिना अपना विल छोड़े बिना मर जाता है तो उसकी वाइफ और उसकी डॉटर्स, ठीक है, उसकी वाइफ और उसकी डॉटर को भी क्या होगा यहाँ पर इक्वल शेयर मिलेगा उसकी प्रॉपर्टी में जिस तरीके से उनके बेटों को मिलता है। पहले सिर्फ और सिर्फ सन्स को ही क्या दी जाती थी, पूरी प्रॉपर्टी बेटों को ही दे दी जाती थी। सेकेंड जो है वो ये है कि सेकेंड टाइम शादी करना, ठीक है, दूसरे बार शादी करना तब जब हस्बैंड और वाइफ दोनों ही क्या है अलाइव हैं जिंदा हैं वो क्या होगा इलीगल माना जाएगा। ये जो रूल है वो पहले सिर्फ और सिर्फ विमेंस के ऊपर अप्लाई होता था लेकिन अब यहाँ पर क्या कर दिया गया, इसको मैन और वेमेन दोनों के ऊपर अप्लाई करवा दिया गया। मैन और वेमेंस जो हैं उनको इक्वल राइट्स मिलेंगे डिवोर्स के भी हर मतलब स्पेशल सर्कमस्टेंसेस पे यहाँ पर मैन और वेमेन को दोनों को ही क्या होगा इक्वल राइट्स होगा कि वो डिवोर्स मंग सकते हैं। इंटरकास्ट मैरिज जो है वो क्या है लीगली परमिशेबल है, इंटरकास्ट मैरिज की जा सकती है। नेक्स्ट जो था वो है कि किसी भी कास्ट के चाइल्ड को अडॉप्ट करना लीगल माना जाएगा। कंजर्वेटिव हिंदूज अपोज्ड दिस प्रोविजंस saying they violated the tenets of Hinduism and would lead to a breakdown of Hindu society. They included not just traditional parties like the Hindu Mahasabha and the Jan Sangh, but also senior Congress leaders like Dr. Rajendra Prasad. Opposing them were the reformist Hindus and women members of parliament who said that the constitutional vision of a just and equitable society cannot be achieved without eradicating the caste system and giving women equal rights. The bill was a major poll issue in the 1952 elections and the Congress victory weakened its opponents. However, four separate laws were passed instead of a single law. Nevertheless, giving equal rights to women was a big step in social change in the country. Dekhiye. जो कंजर्वेटिव हिंदूज थे वो इस लॉज को काफी ज्यादा अपोज कर रहे थे कि उनका कहना ये था कि ये लॉज इम्प्लीमेंट करने की वजह से जो हिंदू सोसाइटी है वो ब्रेक हो जाएगी। और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे पार्टीज थे जो कि क्या कर रहे थे यहाँ पर इस बिल का अपोज कर रहे थे, जैसे कि आपका हिंदू महासभा, जनसंघ, इनफैक्ट जो सीनियर कांग्रेस लीडर्स थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वो भी इस चीज़ का अपोज कर रहे थे। अब यहाँ पर इनके अपोजिट में खड़ी थी ऐसे हिंदू रिफॉर्मिस्ट खड़े थे और साथ में जो विमेन मेंबर्स थी पार्लियामेंट की वो यहाँ पर इनके अपोजिट पे खड़े खड़े हो रहे थे और उनका मानना ये था कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी जो है वो अच्छी तरीके से हो तो हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर जो कास्ट सिस्टम है उसको इरेडिकेट करना पड़ेगा और साथ में विमेन्स को इक्वल राइट्स देने पड़ेंगे।
ठीक है, उनका कहना यही था कि कॉन्स्टिट्यूशनल विजन है, अगर हम चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी, हमारा हमारी कंट्री जो है वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री बने, तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, कास्ट सिस्टम को हटाना पड़ेगा और वेमेंस को इक्वल राइट्स देने पड़ेंगे। ये जो बिल था उसमें बहुत ज़्यादा मेजर पोल इशू आया 1952 के इलेक्शंस पे, बहुत ज़्यादा ये टॉपिक मेन टॉपिक रहा, वन ऑफ द मेन टॉपिक्स में रहा, और कांग्रेस ने यहाँ पर क्या किया, अपने अपने ओपोनेंट्स को वीक कर दिया। लेकिन जो चार सेपरेट लॉज थे वो पास किए गए, एक लॉ के बजाय क्या किया गया, चार अलग अलग लॉज पास किए गए, जिसमें कि जो विमेन्स को इक्वल राइट्स देना, ये क्या था, सबसे बड़ा स्टेप था हमारी हमारे सोशल चेंज के लिए हमारी कंट्री में। वन आर्ग्यूमेंट दैट रिपीटेडली केम अप ड्यूरिंग द डिबेट ऑन द हिंदू कोड बिल वॉज, वाई शुड सच अ लॉ बी एनेक्टेड ओनली फॉर हिंदूज एंड नॉट फॉर अदर रिलीजन्स। डॉक्टर अम्बेडकर एंड नेहरू आर्ग्यूड दैट अदर रिलीजन्स डिड नॉट हैव स्ट्रॉन्ग रिफॉर्म मूवमेंट लाइक हिंदुज्म, सो देयर फॉलोवर्स वुड अपोज एनी रिफॉर्म्ड लॉ फॉर देयर रिलीजन और अ यूनिफाइड सिविल कोड फॉर द कंट्री। ऑल्सो द इंडियन मुस्लिम्स वेयर ऑलरेडी वरिड अबाउट देयर रिलीजियस फ्रीडम आफ्टर द पार्टीशन, सो पासिंग सच अ लॉ फॉर मुस्लिम्स वुड ओनली एलिनेट दैम फर्दर। That is why the directive principle state that a common personal law for the entire country will be passed only when the right time comes. जो argument था वो बहुत, जो हिंदू कोड बिल के लिए जो argument था वो बहुत ज़्यादा debate उस चीज़ में किया जा रहा था। और एक question जो सभी कोई इस चीज़ हिंदू कोड बिल से पूछते थे कि क्यों ये law सिर्फ हिंदूज के लिए है और बाकी religions के लिए क्यों नहीं है, तो डॉक्टर अम्बेडकर और नेहरू का इन दोनों इसके लिए क्या हुआ, बहुत ज़्यादा डिबेट हुआ। तो यहाँ पर उनका मानना था कि जो हिंदू है हिंदुज़्म है, ठीक है, उसमें हिंदूज के अलावा बाकी सारे अदर रिलीजन्स में इतने स्ट्रॉन्ग रिफॉर्म मूवमेंट्स नहीं हैं जितने कि हिंदुज़्म में हैं, तो यहाँ पर जो फॉलोवर्स हैं, ठीक है, जो फॉलोवर्स हैं वो क्या करेंगे, फॉलोवर्स जो हैं वो यहाँ पर अपोज करेंगे इस लॉ के लिए, क्योंकि यहाँ पर रिलीजन जो है, मतलब यहाँ पर रिफॉर्म्ड लॉ जो है वो उनके रिलीजन में ऐसा नहीं है, तो यहाँ पर एक सिविल कोड, यूनिफाइड सिविल कोड जो है वो यहाँ पर हिंदुज़्म में नहीं है, इसलिए ये लॉ जो है वो बनाया जा रहा है। और साथ में उनका कहना ये था कि जो इंडियन मुस्लिम्स हैं वो पहले ही क्या हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि वो उनको रिलीजियस फ्रीडम मिलेगी कि नहीं पार्टीशन के बाद में, तो ऐसा लॉ अगर हम इस वक्त पे पास करते हैं तो वो क्या करेगा, वो मुस्लिम्स को और ज़्यादा एलिनेट कर देगा। तो अगर तो इसीलिए वहाँ पर कहा गया कि जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, एक बार सारी चीज़ें पूरे कंट्री में जब नॉर्मल हो जाएंगी तब ऐसा लॉ जो है वो पास कर दिया जाएगा, ताकि सभी सभी रिलीजन्स के लिए वो क्या हो, इक्वल हो, जब सही समय आने पर ये ऐसा लॉ पास कर दिया जाएगा, ये यहाँ पर उनका कहना था। नेक्स्ट क्लास पे हम पढ़ेंगे रीऑर्गेनाइजेशंस ऑफ स्टेट्स एंड स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन। थैंक यू।